हा पहला बाब यरूशलेम के गमो आलाम वो बस्ती जो खलकत से मामूर थी कैसी खाली पड़ी है वो खातून अकवाम बेवासी हो गई वो मलकाए मलका ममालिकुजार बन गई वो रात को जार जार रोती है उसके आंसू रुखसारों पर बहते हैं उसके चाहने वालों में कोई नहीं जो उसे तसल्ली दे उसके सब दोस्तों ने उसे दगा दी वो उसके दुश्मन हो गए यहूदा जुल्म और सख्त मशक्कत के सबब से जिला वतन हुआ वो अकवाम के दरमियान सकूनत पजीर और बेआराम है उसके सब सताने वालों ने उसे घाटियों में जा लिया सयून की राहें मातम करती हैं क्योंकि ईद के लिए कोई नहीं आता उसके सब फाटक सुनसान हैं उसके काहिन आहें भरते हैं उसकी कमारियां मुसीबत ज़्यादा हैं, और वो खुद गमगीन है उसके मुखालिफ गिब आए और दुश्मन खुशहाल हुए क्योंकि खुदावन ने उसके गुनाहों की कसरत के बायस उसे रंज में डाला उसकी औलाद को दुश्मन असीरी में हांक ले गए दुख्तरे सयून की सब शान शौकत जाती रही उसके उमरा उन हिरनों की मानिंद हो गए हैं जिनको चिरागाह नहीं मिलती और शिकारियों के सामने आजिज हो जाते हैं यरूशलेम को अपने रंजो मुसीबत के अयाम में जब उसके बाशिंदे दुश्मन का शिकार हुए और किसी ने मदद ना की अपनी गुजश्ता जमाने की सब नेमतें याद आईं। दुश्मनों ने उसे देखकर उसकी बर्बादी पर हंसी उड़ाई यरूशलेम सख्त गुनाह करके नजिस हो गया जो उसकी ताजीम करते थे सब उसे हकीर जानते हैं क्योंकि उन्होंने उसकी बरहनगी देखी हां वो खुद आहें भरता और मुंह फेर लेता है उसकी नजासत उसके दामन में है उसने अपने अंजाम का ख्याल ना किया इसलिए वो नहायत पस्त हुआ और उसे तसल्ली देने वाला कोई ना रहा ए खुदाबंद मेरी मुसीबत पर नजर कर क्योंकि दुश्मन ने घुमंड किया है दुश्मन ने उसकी तमाम नफीस चीजों पर हाथ बढ़ाया है उसने अपने मकदिस में अकवाम को दाखिल होते देखा है जिनकी बाबत तूने फरमाया था कि वो तेरी जमात में दाखिल न हो उसके सब बाशिंदे कराहते और रोटी ढूंढते हैं उन्होंने अपनी नफीस चीजें दे डाली ताकि रोटी से ताजा दम हो खुदावंद मुझ पर नजर कर क्योंकि मैं जरील हो गया ऐ सब आने जाने वालों क्या तुम्हारे नजदीक ये कुछ नहीं नजर करो और देखो क्या कोई गम मेरे गम की मानिंद है जो मुझ पर आया है जिसे खुदावंद ने अपने कहरे शदीद के वक्त नाजिल किया उसने आलम बाला से मेरी हड्डियों में आग भेजी और वो उन पर गालिब आई उसने मेरे पांव के लिए दाम बिछाया उसने मुझे पीछे लौटाया उसने मुझे दिन भर वीरान और बेताब किया मेरी खताओं का जुआ उसी के हाथ से बांधा गया है वो बाहम पेचीदा मेरी गर्दन पर हैं। उसने मुझे नातवाह कर दिया है खुदावन ने मुझे उनके हवाले किया है जिनके मुकाबले की मुझमें ताब नहीं खुदावन ने मेरे अंदर ही मेरे बहादुरों को नाचीज ठहराया उसने मेरे खिलाफ एक खास जमात को बुलाया कि मेरे बहादुरों को कुचले खुदावंद ने यहूदा की कमारी बेटी को गोया कोल्हू में कुचल डाला इसीलिए मैं गिरिया हूं मेरी आंखें अश्कबार हैं क्योंकि तसल्ली देने वाला जो मेरी जान को ताजा करे मुझसे दूर है मेरे बाल बच्चे बेकस हैं क्योंकि दुश्मन गालिब आ गया सयून ने हाथ फैलाए उसे तसली देने वाला कोई नहीं यकूब की बाबत खुदावंद ने हुक्म दिया है कि उसके इर्द गिर्द वाले उसके दुश्मन हो युष्लीम उनके दरमियान नजासत की मानंद है खुदावं साधिक है क्योंकि मैंने उसके हुक्म से सरकशी की है सब लोगों मैं मिन्नत करता हूं सुनो और मेरे दुख पर नजर करो मेरी कमारियां और मेरे जवान असीर होकर चले गए मैंने अपने दोस्तों को पुकारा उन्होंने मुझे दगा दी मेरे काहिन और बुजुर्ग अपनी जान को ताजा करने के लिए शहर में खाना ढूंढते ढूंढते हलाक हो गए ऐ खुदावंद देख मैं तबाह हाल हूं मेरे अंदर पेचोताब है मेरा दिल मेरे अंदर मुस्तरिब है क्योंकि मैंने सख्त बगावत की है बाहर तलवार बे औलाद करती है और घर में मौत का सामना है उन्होंने मेरी आहें सुनी है मुझे तसल्ली देने वाला कोई नहीं मेरे सब दुश्मनों ने मेरी मुसीबत सुनी वो खुश हैं कि तूने ऐसा किया तू वो दिन लाएगा जिसका तूने ऐलान किया है और वो मेरी मानिंद हो जाएंगे उनकी तमाम शरारत तेरे सामने आए उनसे वही कर जो तूने मेरी तमाम खताओं के बायस मुझसे किया है क्योंकि मेरी आहें बेशुमार हैं और मेरा दिल है। दूसरा बाब। खुदावन को सजा देता है खुदावन ने अपने कहर में दुख को कैसा बादल से छुपा दिया उसने इसराइल के जमाल को आसमान से जमीन पर गिरा दिया और अपने कहर के दिन अपने पाओ की चौकी को याद न किया खुदावन ने याकूब के तमाम घर गारत किए और रहम न किया उसने अपने कहर में दुख यहूदा के तमाम किले खाक में मिला दिए। उसने ममलकत और उसके उमरा को नापाक ठहराया उसने कहरे शदीद में इसराइल का सेंग बिल्कुल काट डाला उसने दुश्मन के सामने से दाह हाथ खेच लिया और उसने शोलाजन आग की तरह जो चारों तरफ भस्म करती है याकूब को जला दिया उसने दुश्मन की तरह कमान खींची मुखालिफ की तरह दाहना हाथ बढ़ाया और दुख तरे सयून के खैमे में सब हसीनों को कत्ल किया उसने अपने कहर की आग को उंडेल दिया खुदाम दुश्मन की मानिंद हो गया वो इसराइल को निकल गया उसके तमाम कसरों को निकल गया उसने उसके किले मिसमार कर दिए और उसने दुख यहूदा में माता मनोहा फरावान कर दिया और उसने अपने मस्कन को यकलख तबाह कर दिया गोया बाख था। और अपनी मज़मे के मकान को बर्बाद कर दिया खुदाम ने मुकदस ईदों और सब्बतों को सयून से फरामोश करा दिया और अपने कहर के जोश में बादशाह और काहिन को जलील किया खुदावन ने अपने मस्जिद को रद्द किया उसने अपने मकदस से नफरत की उसके कसरों की दीवारों को दुश्मन के हवाले कर दिया उन्होंने खुदावन के घर में ऐसा शोर मचाया जैसा ईद के दिन खुदावन ने दुख्तरे सयून की फसील गिराने का इरादा किया है उसने डोरी डाली है और बर्बाद करने से दस्त बर्दार नहीं हुआ उसने फसील और दीवार को मखमूम किया वो बाहम मातम करती हैं। उसके दरवाजे जमीन में खर्क हो गए उसने उसके बैंडों को तोड़कर बर्बाद कर दिया उसके बादशाह और उमरा बेशरियत अकवाम में है उसके नबी भी खुदावंत की तरफ से कोई रोया नहीं देखते दुखतरे से उनके बुजुर्ग खाक नशीन और खामोश हैं। वो अपने सरों पर खाक डालते और टाट हैं यरूशलेम की कंवरिया होती हैं। मेरी आंखें रोते रोते धुंधला ला गई मेरे अंदर ताब है मेरी दुखतरे कौम की बर्बादी के बायस मेरा कलेजा निकल आया क्योंकि छोटे बच्चे और शीर खार शहर के कूचों में बेहोश हैं, जब वो शहर के कूचों में के जख्मियों की तरह गश खाते और जब अपनी माओ की गोद में जा बलब होते हैं तो उनसे कहते हैं कि गल्ला और मैं कहा है ऐ दुख यरूशलेम, यरूशलिम मैं तुझे क्या नसीहत करूं और किस से तशबी दू कमारी दुख तरे सयून तुझे किसकी मानिंद जानकर तसली दू क्योंकि तेरा जख्म समुन्दर सा बड़ा है तुझे कौन शिफा देगा तेरे नबियों ने तेरे लिए बातिल और बेहुदा रोया देखी और तेरी बदकिरदारी जाहिर न की ताकि तुझे असीरी से वापस लाते बल्कि तेरे लिए झूठे पैगाम और जिलावतनी के सामान देखे सब आने जाने वाले तुझ पर तालियां बजाते हैं वो दुख्तरे यरूशलेम पर सुस्कारते और सर हिलाते हैं कि क्या ये वही शहर है जिसे लोग कमाले हुसन और फरहते जहां कहते थे तेरे सब दुश्मनों ने तुझ पर मुंह पसारा है वो सुस्कारते और दांत पीसते हैं वो कहते हैं हम उसे निगल गए बेशक हम इसी दिन के मुंतजिर थे सो आ पहुंचा और हमने देख लिया खुदाम ने जो ठाना वो ही किया उसने अपने कलाम को जो अयाम कदीम में फरमाया था पूरा किया उसने गिरा दिया और रहम न किया और उसने दुश्मन को तुझ पर शादमान किया।, किया उनके दिलों ने दुख से सयून की फसील शब रोज आंसू नहर की तरह जारी रही, तू तो बिल्कुल आराम न ले तेरी आंख की पुतली आराम न करे उठ रात को पहरों के शुरू में फरियाद कर खुदावंद के हजूर अपना दिल पानी की मानिंद दे। अपने बच्चों की जिंदगी के लिए जो सब में में भूख से बेहोश पड़ी हैं, उसके हजूर में दस्ते दुआ बुलंद कर ऐ खुदावंद नजर कर और देख कि तूने किस से ये किया क्या औरतें अपने फल यानी अपने लाडले बच्चों को खाएं क्या काहिन और नबी खुदावंत के मक्तस में कत्ल किए जाए पीरो जवान गलियों में खाक पर पड़े हैं मेरी कंवारियां और मेरे जवान तलवार से कत्ल हुए तूने अपने कहर के दिन उनको कत्ल किया तूने उनको काट डाला और रहम न किया तूने मेरी दहशत को हर तरफ से गोया ईद के दिन बुला लिया और खुदावंत के कहर के दिन ना कोई बचा ना बाकी रहा जिनको मैंने गोद में खिलाया और पाला पोसा मेरे दुश्मनों ने पना कर दिया तीसरा बाब सजा, तौबा और उम्मीद मैं ही वो शख्स हूं जिसने उसके गजब के असा से दुख पाया वो मेरा राहबर हुआ और मुझे रोशनी में नहीं बल्कि तारीकी में चलाया यकीनन उसका हाथ दिन भर मेरी मुखालिफत करता रहा उसने मेरा गोश्त और चमड़ा खुश्क कर दिया और मेरी हड्डियां तोड़ डाली उसने मेरे इर्द गिर्द दीवार खींची और मुझे तलखियों मशक्कत से घेर लिया उसने मुझे, मुझे मुद्दत दराज के मुर्दों की मानिंद तारीख मकानों में रखा उसने मेरे गिर्द एहाता बना दिया कि मैं बाहर नहीं निकल सकता उसने मेरी जंजीर भारी कर दी बल्कि जब मैं पुकारता और दुहाई देता हूं तो वो मेरी फरियाद नहीं सुनता उसने तराशे हुए पत्थरों से मेरे रास्ते बंद कर दिए उसने मेरी राहें टेढ़ी कर दी वो मेरे लिए घात में बैठा हुआ रीछ और कमीन गाह का शेर बबर है उसने मेरी राहें कज कर दी और मुझे रेजा रेजा करके बर्बाद कर दिया उसने अपनी कमान खेची और मुझे अपने तीरों का निशाना बनाया उसने अपने तरकिश के तीरों से मेरे गुर्दों को छेद डाला मैं अपने सब लोगों के लिए मजहका और दिन भर उनका राग हूं उसने मुझे तलखी से भर दिया और नाग दौने से मदहोश किया उसने संगरेजों से मेरे दांत तोड़े और मुझे खाकिस्तर में लेटाया तूने मेरी जान को सलामती से दूर कर दिया मैं खुशहाली को भूल गया और मैंने कहा मैं नातवान हुआ और खुदावन से मेरी उम्मीद जाती रही मेरे दुख का ख्याल कर मेरी मुसीबत यानी तलखी और नाक दौने को याद कर इन बातों की याद से मेरी जान मुझ में बेताब है मैं इस पर सोचता रहता हूं इसीलिए मैं उम्मीदवार हूं ये खुदावंद की शफकत है कि हम फना नहीं हुए क्योंकि उसकी रहमत लाजवाल है वो हर सुबह ताजा है तेरी वफादारी अजीम है मेरी जान ने कहा मेरा बकरा खुदावंद है इसलिए मेरी उम्मीद उसी से है खुदावंद उन पर मेहरबान है जो उसके मुंतजर है उस जान पर जो उसकी तालिब है ये खूब है कि आदमी उम्मीदवार रहे और खामोशी से खुदाबंद की नजात का इंतजार करे आदमी के लिए बेहतर है कि अपनी जवानी के अयाम में फरमा बर्दारी करे वो तनह बैठे और खामोश रहे क्योंकि ये खुदा ही ने उस पर रखा है वो अपना मुंह खाक पर रखे कि शायद कुछ उम्मीद की सूरत निकले वो अपना गाल उसकी तरफ फेर दे जो उसे तमाचा मारता है और मुलामत से खूब शेर हो क्योंकि खुदावंद हमेशा के लिए रद्द न करेगा क्योंकि अगर चे वो दुख दे तो भी अपनी शफकत की फरावानी से रहम करेगा क्योंकि वो बनी आदम पर खुशी से दुख मुसीबत नहीं भेजता रूए जमीन के सब कैदियों को पामाल करना हक तारा के हुजूर किसी इंसान की हक तलफी करना और किसी आदमी का मुकदमा बिगाड़ना खुदावन देख नहीं सकता वो कौन है जिसके कहने के मुताबिक होता है हालांकि खुदावन नहीं फरमाता क्या भलाई और बुराई हक ताला ही के हुक्म से नहीं है बस आदमी जीते जी क्यों शिकायत करे जबकि उसे गुनाहों की सजा मिलती हो हम अपनी राहों को ढूंढें और जांचें और खुदावन की तरफ फिरे हम अपने हाथों के साथ दिलों को भी खुदा की हुजूर आसमान की तरफ उठाएं हमने खता और सरकशी की तूने मुआफ नहीं किया तूने हमको कहर से ढांपा और रगेदा तूने कत्ल किया और रहम ना किया तू बादलों में मस्तूर हुआ ताकि हमारी दुआ तुझ तक ना पहुंचे तूने हमको अकवाम के दरमियान कूड़े करकट और नजासत सा बना दिया हमारे सब दुश्मन हम पर मुंह पसारते हैं खौफ और दहशत और वीरानियों हलाकत ने हमको आ दबाया मेरी दुख तर कौम की तबाही के बायस, मेरी आंखों से आंसुओं की नहरें जारी हैं। मेरी आंखें अक्ष हैं और थमती नहीं उनको आराम नहीं जब तक खुदा खुदाबंद आसमान पर से नजर करके ना देखे मेरी आंखें मेरे शहर की सब बेटियों के लिए मेरी जान को अजुर्दा करती हैं मेरे दुश्मनों ने बेसब मुझे परिंदे की मानिंद रगेदा उन्होंने चाहे जिंदान में मेरी जान लेने को मुझ पर पत्थर रखा पानी मेरे सर से गुजर गया मैंने कहा मैं मर मिठा ऐ खुदावंद मैंने जिंदान से तेरे नाम की दुहाई दी तूने मेरी आवाज सुनी है मेरी आहो फरियाद से अपना कान बंद न कर जिस रोज मैंने तुझे पुकारा तू नजदीक आया और तूने फरमाया कि ना हो अ खुदावंद तूने मेरी जान की हिमायत की और उसे छुड़ाया अ खुदावंद तूने मेरी मजलूमी देखी मेरा इंसाफ कर तूने मेरे खिलाफ उनके तमाम इंतकाम और सब मंसूबों को देखा है अय खुदाबंद तूने मेरे खिलाफ उनकी मुलामत और उनके सब मंसूबों को सुना है जो मेरी मुखालिफत को उठे उनकी बातें और दिन भर मेरी मुखालिफत में उनके मंसूबे उनकी नशिस्तो बर्खास्त को देख कि मैं ही उनका राग हूं ऐ खुदावंद उनके अमाल के मुताबिक उनको बदला दे उनको कोर दिल बना कि तेरी लानत उन पर हो कहर से उनको रगेद और रुए जमीन से नेस्तो नबूत कर दे चौथा बाब अपने जवाल के बाद यरूशलीम सोना कैसा बेआम हो गया कुंदन कैसा बदल गया मक्तिस के पत्थर तमाम गली कूचों में पड़े हैं सयून के अजीज फरजंद जो खालि सोने की मानद थे कैसे कुम्हार के बनाए हुए बर्तनों के बराबर ठहरे गीदड़ भी अपनी छातियों से अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं लेकिन मेरी दुखदरी कौम बियाबानी शुतर की मानिंद बेरहम है शीरखार की ज़बान प्यास के मारे तालू से चा लगी बच्चे रोटी मांगते हैं लेकिन उनको कोई नहीं देता जो नास परवरदा थे गलियों में तबाह हाल हैं जो बचपन से अरगवान पोष थे मस्बलों पर पड़े हैं क्योंकि मेरी दुख्तरी कौम की बदकिरदारी सदोम के गुनाह से बढ़कर है जो एक लम्हे में बर्बाद हुआ और किसी के हाथ उस पर दराज न हुए उसके शुरफा बर्फ से ज्यादा साफ और दूध से सफेद थे उनके बदन मूंगे से ज्यादा सुर्ख थे उनकी झलक नीलम की सी थी अब उनके चेहरे स्याही से भी काली हैं वो बाजार में पहचाने नहीं जाते उनका चमड़ा हड्डियों से सटा है वो सूख कर लकड़ी सा हो गया तलवार से कत्ल होने वाली भू को मरने वालों से बेहतर हैं, क्योंकि ये खेत का हासिल न मिलने से कुड़कर हलाक होते हैं। रहम दिल औरतों के हाथों ने अपने बच्चों को पकाया मेरी दुख तर कौम की तबाही में वही उनकी खुराक हुए खुदा ने अपने गजब को अंजाम दिया उसने अपने कहरे शदीद को नाजिल किया और उसने सयून में आग भड़काई जो उसकी बुनियाद को चट कर गई रुए के बादशाह और दुनिया के बाशिंदे बावर नहीं करते थे कि मुखालिफ और दुश्मन यरूशलेम के फाटकों से घुस आएंगे ये उसके के गुनाहों और काहिनों की बदकिरदारी की वजह से हुआ जिन्होंने उसमें सादिकों का खून बहाया वो अंधों की तरह गलियों में भटकते और खून से आलूदा होते हैं ऐसा कि कोई उनके लिबास को भी छू नहीं सकता वो उनको पुकार कर कहते थे दूर रहो नापाक दूर रहो दूर रहो छूना मत। जब वो भाग जाते और आवारा फिरते, तो लोग कहते थे, अब ये यहां न रहेंगे। खुदावन के कहर ने उनको परागंदा किया अब वो उन पर नजर नहीं करेगा उन्होंने काहिनों की इज्जत ना की और बुजुर्गों का लिहाज ना किया हमारी आंखें बातिल मदद के इंतजार में थक गई हम उस कौम का इंतजार करते रहे जो बचा नहीं सकती थी उन्होंने हमारे पांव ऐसे बांध रखे हैं कि हम बाहर नहीं निकल सकते हमारा अंजाम नजदीक है हमारे दिन पूरे हो गए हमारा वक्त आ पहुंचा हमको रगेदने वाले आसमान के उकाबों से भी तेज हैं। उन्होंने पहाड़ों पर हमारा पीछा किया वो बियाबान में हमारी घात में बैठे हमारी जिंदगी का दम खुदावन का ममसू उनके गडों में गिरफ्तार हो गया जिसकी बाबत हम कहते थे कि उसके साय तले हम कौमों के दरमियान जिंदगी बसर करेंगे ऐ दुख अदूम जो ऊस की सरजमीन में बसती है खुश खुरम हो ये प्याला तुझ तक भी पहुंचेगा तू मस्त और बरहना हो जाएगी ऐ दुख तरे तेरी बदकिरदारी की सजा तमाम हुई वो तुझे फिर असीर करके नहीं ले जाएगा ऐ दुख अदूम वो तेरी बदकिरदारी की सजा देगा वो तेरे गुनाह फाश कर देगा पांचवा बाब रहम के लिए दुआ ऐ खुदाबंद जो कुछ हम पर गुजरा उसे याद कर नजर कर और हमारी रसवाई को देख हमारी मीरास अजनबियों के हवाले की गई हमारे घर बेगानों ने ले लिए हम यतीम हैं। हमारे बाप नहीं हमारी माए बेवाओं की मानद हैं। हमने अपना पानी मोल लेकर पिया अपनी लकड़ी भी हमने दाम दे कर ली हमको रगेदने वाले हमारे सर पर हैं। हम थके हारे और बे आराम है हमने मिस्रियों और उसूरियों की इतात कबूल की ताकि रोटी से शेर हुआ सूदा हो हमारे बाप दादा गुनाह करके चल बसे और हम उनकी बदकिरदारी की सजा पा रहे हैं गुलाम हम पर हुक्मरानी करते हैं उनके हाथ से छुड़ाने वाला कोई नहीं सहरा नशीनों की तलवार के बायस हम जान पर खेल कर रोटी हासिल करते हैं कहत की झुलसाने वाली आग के बायस हमारा चमड़ा तनूर की मानें स्याह हो गया है। उन्होंने सयून में औरतों को बेहुरमत किया और यहूदा के शहरों में कमवारी लड़कियों को उमारा को उनके हाथों से लटका दिया बुजुर्गों की रूदारी ना की गई जवानों ने चक्की पीसी और बच्चों ने गिरते पड़ते लकड़ियां ढोई बुजुर्ग फाटिकों पर दिखाई नहीं देते जवानों की नगमा परदाजी सुनाई नहीं देती हमारे दिलों से खुशी जाती रही हमारा रक्स मातम से बदल गया ताज हमारे सर पर से गिर पड़ा हम पर अफसोस कि हमने गुनाह किया इसीलिए हमारे दिल बेताब हैं। इन्हीं बातों के बायस हमारी आंखें धुंधला गईं। कोहे सयून की वीरानी के बायस उस पर गीदड़ फिरते हैं पर तू अः खुदाबंद अब तक कायम है और तेरा तख्त पुष्ट दर पुष्ट। फिर तू क्यों हमको हमेशा के लिए फरामोश करता है और हमको मुद्दत दराज तक तर्क करता है खुदाबंद हमको अपनी तरफ फिरा तो हम फिरेंगे हमारे दिन बदल दे जैसे कदीम से थे क्या तू ने हमको बिल्कुल रद्द कर दिया है क्या तू हमसे सख्त नाराज है